जब इस तरह से आप चाय को बनाएंगे तभी असली स्वाद पाएंगे। इस मौसम में इस चाय का स्वाद आप ज़रूर लें। है ना कड़क चाय? तो आइए बनाते हैं। तुलसी अदरक की चाय बनाने के लिए पॉट में 1 कप पानी ऐड करते हैं। एक टुकड़ा अदरक का लिया है, 6 तुलसी की पत्ती लिए हैं, सभी को कूट लेते हैं। पानी को मीडियम आंच पे रखा है। तुलसी अदरक को ऐड करते हैं, कूट लिया है। तेज़ आंच पर उबाल लेते हैं। तेज़ आंच पर उबाल लिया है, जिससे तुलसी और अदरक का फ्लेवर चाय में अच्छे से आ जाए। 2 गिलास दूध ऐड करते हैं। तेज़ आंच पर एक उबाल आने तक दूध को पका लेते हैं। दूध में एक उबाल आ गया है, आंच को मीडियम रखते हैं। 2 मिनट तक मीडियम आंच पर पका लेते हैं। दूध को हम 2 मिनट तक उबालेंगे, इससे तुलसी अदरक का फ्लेवर अच्छे से आ जाता है। 2 मिनट तक उबाल लिया है। 3 चम्मच चाय की पत्ती ऐड करते हैं। चाय की पत्ती का कलर आने तक मीडियम आंच पर 5 मिनट तक पका लेते हैं। हमने शुगर फ्री चाय बनाई है। चाय में कलर बहुत अच्छा आ गया है। चाय बनकर तैयार है, इसे छान लेते हैं। चाय बनकर तैयार है सर्व करने के लिए। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। आप भी बनाएं और पिएं। अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।